हेलो दोस्तों, आज हम बनाते हैं आटे का हेल्दी केक। इसके लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ले लेते हैं। अब इसे अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसमें हम डालते हैं आटा। हमने 1 प्याला इसमें आटा डाला है। इसे भी अच्छे से एकदम मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा गाढ़ा लगे तो इसमें हम दूध डाल देते हैं। हमने थोड़ा थोड़ा दूध ऐड कर लिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें बेकिंग पाउडर हम डालते हैं 1 चम्मच, मीठा सोडा डालते हैं आधा चम्मच। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब एक बर्तन में ऑयल लगाते हैं, सारे पैटर्न को इसमें डाल देते हैं और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी डाल देते हैं। अब हमने एक बर्तन गरम कर लिया, उसमें इसमें डाल देते हैं और 40 से 50 मिनट तक धीमी आंच पे ढककर पकने देते हैं। केक हमारा तैयार हो गया है, हमने चेक कर लिया है। अब इसको ठंडा होने देते हैं और इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं हम। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करिएगा। बाय दोस्तों।